अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू अनदर व्लॉग। तो हम जा रहे हैं आज हवेली। अपनी हवेली बहुत नज़दीक है अब। तो यहाँ पे सैलाब आया होगा, ऐसे यहाँ पे नहीं आया, ये देख ले थोड़ा थोड़ा ही है, ये वैसे आया ही नहीं। दोस्तों मैं ना अब हवेली पहुँच गया हूँ। इधर तो पसीना बहुत आ रहा है, धूप निकली हुई है। इधर ये देख लें, इधर कीचड़, रात को बारिश हुई है, कीचड़ बना हुआ है। ये देखें सबको अंदर बंद किया हुआ है। वो देखे भैंसें और कुछ बाहर हैं, वो आदमी भी बाहर बैठे हैं। मैं आपको जूम आउट करके दिखाता हूँ। वो देखें मैं विसीढ़ी पे बैठा हूँ, ये कमरा। तो हमें इन्होंने बाद में बताया अब दो हैं यहाँ पे, बस एक छोटा सा कुत्ती है और एक और है कुत्ता, ये दो ही हैं बस। वो अब फिर ये कह दोबारा लेना है, अब सही गुलटेरिया लेना है। दोस्तों हमने ना अब एक राइड लेनी थी छोटी सारी, वो ले लिया। तो वो लेके तो हम अब जा रहे हैं घर। तो अब आपको ना घर ही चल के दिखाते हैं। तो पानी अब देखते हैं उतर गया होना है तो फिर ठीक है, ना उतरा तो फिर आपको बताएंगे, सारा साथ साथ मैं बताता रहूँगा। ये देख कदम मेरे के पाँव, बारिशें हुई हैं तो सारा रास्ता गंदा है। तो वहाँ पे अभी हैं काफ़ी लोग, तो हम आ गए हैं। हमने बस का अब चलते हैं, हम धूप बड़ी है, पसीना आ रहा है बार बार।